नमस्कार। अपनी योगशाला में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर स्मृति उपाध्याय। आज हम करेंगे वक्षस्थल शक्ति विकासक क्रिया। वक्षस्थल यानी कि सीना, चेस्ट। वक्षस्थल शक्ति विकासक क्रिया करने से बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं, जैसे हृदय स्वस्थ रहता है, हृदय रोग दूर होते हैं, लंग्स यानी कि फेफड़ों से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं, जितने भी रोग हैं, वो भी दूर रहते हैं और ठीक होते हैं, जैसे टीबी, अस्थमा, सर्दी खांसी, ब्रोंकाइटिस। इस तरह के लंग्स से संबंधित, श्वास से संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं वो दूर रहती हैं और हम इन सभी चीज़ों से मुक्त हो जाते हैं। साथ ही रीढ़ की हड्डी लचीली बनती है, मजबूत बनती है और रीढ़ की हड्डी का जो टेढ़ापन है, बहुत से लोगों की रीढ़ की हड्डी थोड़ी टेढ़ी हो जाती है, तो वो इस क्रिया से ठीक हो जाएगी। साथ ही सीना चौड़ा और मजबूत बनता है। आजकल बहुत देखने में आता है कि ज़्यादातर युवा चाहते हैं कि उनका सीना चौड़ा हो और पुष्ट रहे, मजबूत बने, तो उसके लिए ये क्रिया बहुत ही लाभदायक क्रिया है। केवल 2 क्रियाएं हैं, बहुत सरल, बहुत आसान क्रियाएं। जो भी आप लोग करते हैं, अगर कोई व्यायाम कर रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, या आप योग कर रहे हैं या जिम जा रहे हैं, तो उसमें इन 2 क्रियाओं को अपने नियमित अभ्यास में जोड़ लीजिए और इस क्रिया का लाभ उठाइए। तो चलिए देखते हैं वो क्रियाएं कौन कौन सी हैं, उन्हें किस तरह से करना है। हम ज़्यादातर लोग जानते हैं कि इन क्रियाओं को करना, लेकिन उनको किस तरह से श्वास के साथ जोड़ना है। श्वास के साथ जोड़ने से ही लाभ हमें प्राप्त होते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इन क्रियाओं को किया जा सकता है। तो इस क्रिया को करने के लिए हम दोनों पैरों को पास पास रखकर इस तरह से खड़े होंगे और दोनों हाथ जांघों पर इस तरह से रखेंगे, जांघों के सामने की ओर रखेंगे और श्वास लेते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाएंगे और धीरे धीरे हम ऊपर की ओर देखते जाएंगे और पीछे की ओर झुकते जाएंगे। जितनी देर आराम से रुक सकते हैं रुकेंगे और धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए वापस इसी अवस्था में आएंगे। तो ये होगी पहली क्रिया। तो इस क्रिया को 3 बार करेंगे, तो आप लोग भी साथ साथ कर सकते हैं। हाथों को इस तरह रखिए, श्वास लेते हुए धीरे धीरे हाथों को ऊपर की ओर उठाइए, इस तरह। श्वास छोड़ते हुए वापस पूर्व अवस्था में। इस क्रिया को 3 बार करेंगे। एक बार फिर, एक बार और, ये थी पहली क्रिया। दूसरी क्रिया के लिए हाथों को हम साइड में इस तरह रखेंगे, हमारी हथेलियां पीछे की ओर रहेंगी, साइड में रखेंगे। हाँ, अब इसमें हमें करना क्या है, श्वास पर यह ध्यान देना है कि श्वास हमारी केवल फेफड़ों में रहे, पेट में ना आए। श्वास को हमें फेफड़ों तक ही सीमित रखना है और श्वास लेते हुए हम पीछे जाएंगे और श्वास छोड़ते हुए वापस अपनी पूर्व अवस्था में, इस अवस्था में आ जाएंगे। इस क्रिया को भी हमें 3 बार करना है। पैर दोनों मिले हुए सम अवस्था में हम खड़े होंगे और श्वास लेते हुए हाथों को हम पीछे की ओर इस तरह से लेते हुए जाएंगे और पीछे की ओर झुकेंगे। इस बार हाथों को हमें ऊपर नहीं उठाना है, हमें पीछे की ओर लेकर जाना है। करते हैं। और इस क्रिया को करते समय सीने को फुलाना है, जितना ज्यादा से ज्यादा आप फुला सकते हैं उतना सीना फुलाएंगे। फिर से करते हैं एक बार। हाथ हमारे पीछे की ओर, हथेलियां पीछे की ओर,
श्वास लेते हुए धीरे धीरे पीछे की ओर झुकते जाएंगे। श्वास छोड़ते हुए वापस एक बार फिर। इस तरह से ये केवल इन दो क्रियाओं को करके हम अपने वक्ष स्थल यानी कि सीने को मजबूती प्रदान कर सकते हैं, पुष्ट कर सकते हैं, स्वस्थ रख सकते हैं। तो ये तो था वक्ष स्थल शक्ति विकासक क्रिया। अगले वीडियो में अगले आसन के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।